दोस्तों आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ मैं आपको कुछ अमेजिंग फैक्ट्स के बारे में। फैक्ट नंबर 1, 60 वर्ष और उससे अधिक आयु के लोग वैश्विक जनसंख्या का 12.3% बनाते हैं। फैक्ट नंबर 2, दुनिया भर में 24 से अधिक समय क्षेत्र हैं। फैक्ट नंबर 3, दुनिया की लगभग आधी आबादी ने 2010 और 2014 फीफा विश्व कप दोनों खेलों को देखा था। फैक्ट नंबर 4, क्या आपको पता है कि स्वीडन में किसी भी अन्य देश की तुलना में अधिक द्वीप हैं? फैक्ट नंबर 5, 43 देश ऐसे हैं जिनमें अभी भी शाही परिवार है। फैक्ट नंबर 6, कैलिफोर्निया आर्टिचोक कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड का घर है। क्या आपको पता है दुनिया भर के चिड़ियाघरों में सभी विशाल पांडा चीन से कर्ज पर हैं? अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।